अभी कैसा लग रहा है आपको? और पहले से थोड़ा हल्को लाग रही कम हो गया ना? हाँ, झुकने को नहीं, आप झुकने के लिए रोकना एक बार। छोड़िए बराबर। क्या क्या दिक्कत आ रही है आपके? हमारे ना जो अट्टों दर्द हुआ ना, जो ठेठ तक इधर तक हुआ है, फिर इधर ज्यादा रहे ना, इधर कड़ियम कमर में तो सुबह सुबह तो बैठने नहीं आओ, फिर अट्ठा भी होता। अच्छा आगे भी? हाँ आगे भी हुआ। अट्टू ज्यादा दुकान जब फिर सारा हुआ, नहीं तो अट्ठा ज्यादा हुआ फिर पेट में ज्यादा? हाँ अट्ठा हुआ एक साइड में। कब से कितने टाइम से हो रही हो दर्द आपको? और तुम्हारा तो 2 साल से ही हो रही है। 2 साल से दर्द है। एक आपको एक अलाइनमेंट करा, अलाइनमेंट करके देखा कि सुधार मिला। देखो सबसे पहले आपकी गर्दन में देख रहा हूँ, ये जो है ना, ये दर्द है, ये दर्द हो रहा है बस। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, छोड़े बस बस। वो है ना, वो बाहर निकल रही है, सांस ले, छोड़ छोड़ छोड़। अब देखो, ये छोड़ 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 बस। हल्को हो, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बस एक बार और, सांस लेंगे, छोड़ो, ये वाला छोटा होगा, बिल्कुल ढीला छोड़ दो पैर, सांस लेंगे, ढीला छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, उल्टा सांस लें, सांस लें, सांस लें, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लें, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, करवट इस तरफ लाओ, छोड़ेंगे, गर्दन उस तरफ घुमाएंगे, ढीला करेंगे, ढीला, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, लूज, बस एक बार और, पास लें, पास लें, खोलेंगे, बाहर खोल देंगे, बैठ पर करवट लेके बैठ जाए, बैठिए, पग नीचे कर लो, ये हाथ देंगे, सांस मोड़ के सांस लेंगे, सांस लेंगे, गैस। देखिए एक एक अलाइनमेंट के बाद भी आपको गैस पास हो गई है। मेरे हाथ के ऊपर हाथ लॉक करेंगे, मेरी उंगली पे कोने चिपका लेंगे पास में, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बस। चलो चल के देखो इस बार। अभी कैसा लग रहा है आपको? और पहले से थोड़ा हल्को लाग रही है, कम हो गया ना? झुकने को नहीं, आप झुकने के लिए रोकना एक बार, ज्यादा झुकोगा तो दिक्कत और बढ़ेगी।